तो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप Redmi S2 फ़ोन के आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। दोस्तों यदि आप Redmi S2 का फ़ोन करते हैं और आपका आवाज़ बहुत स्लो हो गया है या आपका स्पीकर फट गया है तो यहाँ पे एक सेटिंग देख सकते हैं मोनो ऑडियो। यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होगा तो इसको ऑन कर देना। इसको ऑन करते ही आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ यह सेटिंग आपको आपके फ़ोन में कहाँ पर मिलेगा। तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के बाद उस सेटिंग को करने के लिए आपको आना अपने फ़ोन की सेटिंग में। देन सबसे पहले आपको ऊपर सर्च करने का ऑप्शन मिलेगा तो यहाँ पे सर्च करना है मोनो ऑडियो। तो चलिए मोनो ऑडियो लिख देते हैं। देन आपको इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आने के बाद यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होता है तो इसको ऑन कर देना है। इसको ऑन करते ही आपका Redmi S2 का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा।